हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है किशन। आप देख पा रहे हैं मेरा चैनल किशन टेक्निकल गुरु, जिसमें मैं आज आप लोगों को डीवीआर की एक ऐसी रैंक दिखाने वाला हूं जिससे हमारा डीवीआर सप्लाई एवं बीएनसी एनडीसी पिन सुरक्षित रहने वाली है। साथ में इसके लगता है लॉक, जिससे हमारे सारे आइटम रहेंगे एकदम सुरक्षित। तो इसकी जल्दी से मैं अनबॉक्सिंग के साथ में आप लोगों को ईजी टू इसको इंस्टॉल करके दिखाता हूँ और किस तरीके से बॉक्स को बनाया जाता है। तो हमें मिलता है कि एक छोटे से पैकेट के अंदर, तो इसे हमें फुल इस तरीके से बनाना है बॉक्स को। तो किस तरीके से इसे जो हमारे स्क्रू है वो कसे जाते हैं, तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूं कि लगभग देखता हूं कोई बॉक्स बना भी लेता है, लेकिन इस लॉक को लगाने के लिए उनको प्रॉब्लम होती है। तो आज की इस वीडियो में आप लोगों को इसको ईजी टू इंस्टॉल करके दिखाने वाला हूँ। तो आप लोग मेरे वीडियो पर शुरू से एंड तक बने रहिए, जिससे आप लोगों को समझ में आ सकता है कि किस तरीके से बनाया जाता है। तो जल्दी करता हूँ इसकी अनबॉक्सिंग और करता हूँ वीडियो को स्टार्ट। अंदर से किस तरीके से इसके पार्ट्स अलग अलग मिलते हैं, किस तरीके से, तो देखिए। तो कुछ इस तरीके से हमें मिलता है ये डीवीआर बॉक्स। तो इसी को खोलते हैं कुछ इस तरीके से। तो इस बॉक्स के हमें दो मिलते हैं बड़े कवर। इन दोनों को रखता हूँ मैं एक बार साइड में। ये दो कवर हमें जो ऊपर नीचे लगाने के लिए। साथ में मिलता है रबड़ कवर। तो किस तरीके से इंस्टॉल किया जाता है, साथ में क्या सामान मिलता है देखते हैं। तो फ्रेंड्स, इसके अंदर से मिलते हैं हमें स्क्रू और की। तो इनको रखता हूँ एक बार साइड में। उससे पहले हमें बनाना होगा इस पेटी को अच्छी तरीके से। तो किस तरीके से बनाया जाता है, उससे पहले हमें दो ये कवर मिलते हैं, इन कवरों को लगाना होगा। तो इन्हें किस तरीके से लगाया जाता है आप लोग देख पा रहे हैं। यहाँ पे ये है जो हमें पिच स्क्रू के लिए चाहिए। तो इनको लगाना होगा कुछ इस तरीके से, यहाँ इस तरीके से। वो इसे करना होगा कुछ इस तरीके से। इन दोनों को पहले हमें स्क्रू से लगाना होगा। तो मैं लगा देता हूँ सबसे पहले इनको। तो इसमें हमें इसके सारे स्क्रू मिल जाते हैं। तो जल्दी से करते हैं स्क्रू को। यही है मेन इम्पोर्टेंट। इसे किस तरीके से लगाना है, आप लोग इसे इस तरीके से लगा दोगे तो हमारा लॉक नहीं लगेगा, जबकि हमें इसे इस तरीके से लगाना होगा। यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हो, यहाँ पे इसे इस तरीके से। और इस कवर को यहाँ पे मिल रहा है हमें कट। तो आप लोग देख पा रहे हैं हमारी ये पेटी बन के हो गई तैयार। कुछ अच्छे तरीके से। और हमारी लग गई है कि यहाँ पे इसे अंदर जा रही है, इसीलिए हमें इनको लगाना होगा पहले पेच। यहाँ पे कुछ अच्छे तरीके से स्क्रू को लगा देता हूँ जिससे अंदर ना जाए।
फ्रेंड्स हमारे कुछ ये DVR रैंक हो गई है, इसको लगा देता हूँ यहाँ पे लॉक। अब आप लोग देख पा रहे हो, ये हो गया हमारा यहाँ लॉक। तो आप लोग देख पा रहे हो इसमें लॉक लग गए अंदर की तरफ। तो फ्रेंड्स आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें।